एक्सक्यूज मी, आपकी चेन खुली हुई है यार। अबे साले भाई बंद कर लिया। एक्सक्यूज मी, आपकी चेन खुली हुई है यार। मैं पागल हूँ। अबे साले आप इधर जा रहे हो? अबे साले मैं इधर जा रहा हूँ। एक्सक्यूज मी, आपकी चेन खुली हुई है यार। अबे साले भाई बंद कर लिया। रोम रोम भाइयों। एक्सक्यूज मी मैम, यहाँ पे वो क्या बोलते हैं अपने WTP किधर है? अच्छा थैंक यू। को जरा सबर करो, बोला धक्का एक्सक्यूज मी मैम, फोटो खींच सकते हो क्या हमारे? स्वागत तो करो दोनों का। अच्छा मुस्कान पकड़े इनको, शॉर्ट को पकड़े। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ये कौन सा हो गया? प्रैंक हो गया। हो गया फोटो? वही है क्या है? सारी उम्र में जो कर जबड़े आ रहा। रोम रोम भाइयों। दोस्तों इसका अधूरा है तो अधूरा रहने दो। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। अबे पूरा साले हुआ तो पक्का बर्तन धुलवाएगी। नो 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 नो। पागल है क्या? नो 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 नो। मेरा ही जलवा। वाह क्या मुस्कुराहट है। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। हाँ एक्सक्यूज मैम, क्या आपने इनको देखा है? आप बोल। अगर मिले तो बताना। मीठी लगे मुझे तेरी पतियाँ। हाय हाय, इतना सुकून। हे हरिनाम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। ये क्या हुआ? गलाव में पानी आ गया। मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। मौसम को ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा। बहुत मजा आ रही। मौसम को ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा।
एक्सक्यूज मी मैम, आप मैं क्या है, मेरी जेब गुम गई, यहाँ पे खो गई, बहुत देर हो गई मेरे को ढूंढते हुए। आपने देखा है क्या इनको? ये क्या किया मैं बेताब हो गया। यहाँ पे क्या हो रहा है? बिना मुझे नहीं जीना। हेलो। किस कलर की चड्डी पहने हो? आई के 14 मामो तेरा बहन के 14 महावीर। आज चड्डी नहीं पहने हो ना? अबे साले, साफ पता चल रहा है। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। एक्सक्यूज मी मैम, अपने वो WTP जाने का रास्ता किधर से? अरे भाभी जी ने, भाभी जी वहाँ पे। प्राण लग जाए, प्राण चले जाए, पर हवाबाजी ना जाए। इतना सुकून। आइए देखते हैं मजा आएगा। ये व्हाइट वाला गेट किधर है? इधर पीछे पीछे किधर की साइड? ढाबा के पास मिल जाना। इधर को ये रोड पे होके निकलना पड़ेगा। अरे ये सीधा नहीं निकलूंगा क्या? सीधा नहीं निकलूंगा। नहीं। अच्छा, थैंक यू आंटी, थैंक यू आंटी। क्या बोल रहे साले? प्यारी समझ गई। म्यूजिक। काटेगा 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 काटेगा। हम तो छोटे लोग हैं, हम तो सिर्फ वीडियो ही बना सकते हैं। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। आई एम सॉरी। आइए देखते हैं मजा आएगा। आई एम सॉरी। एक्सक्यूज मी मैम, फोटो खींच दोगे क्या हमारी? आइए देखते हैं मजा आएगा। आई एम सॉरी। हाँ खींच भाई, वैसे हमने कोई गलती नहीं की, आप मुर्गा मत बनना। सॉरी आपने। एक्सक्यूज मी। कि दिल याद रखदा है सांभ सांभ के, पूरे दिल सजना। कौन है ये लोग? कहाँ से आते?
साम के पूरे दिल सजना मशीन कोई ना तेरे नालों चलिए। फोटो ले सकते हो क्या मेरी? फोटो ले सकते हो क्या हम दोनों की? ये क्या कर रहे हैं? कैसे? लेकिन ये आप ये एड्रेस बता सकते हो क्या? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। सिस्टम पार देंगे। एक्सक्यूज मी, आपकी चेन खुली हुई है यार। भाई बंद कर लिया। म्यूजिक। एक्सक्यूज मी मैम। हेलो एक्सक्यूज मी मैम, आपने इनको देखा है कि मेरी जीप जीए पे खो गई? सुबह से ढूंढ रहे, देखा है क्या इनको? हेलो एक्सक्यूज मी, आपने इनको देखा है क्या? I am sorry. चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। इनको देखा है क्या? ये क्या किया मैंने, बेताब हो गया। क्या हो रहा है? बिना मुझे नहीं जीना। अमरेंद्र बाहुबली यानी मैं। ये नशा या है जहर इस प्यार। चीटिंग करता है तू। प्रैंक हो गया आपके साथ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हेलो एक्सक्यूज मी, वो क्या हुआ भैया, बोलो ना। चूतिया बुतिया हो के क्या बोल रहे हो भैया, बोलो जल्दी। एक्सक्यूज मी भाई, चेन खुली हुई है तेरी यार। दूंगा मैं इनकी। कहाँ खुली हुई है? इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं।
वो चेन खुली हुई भाई, बंद कर दे यार। एक्सक्यूज मी मैम, आप मेरे को एड्रेस बता दोगे कि मेरे को बोलने की बीमारी है? कौन सा एड्रेस? अबे साले, अभी तो बोला आपने। कौन सा एड्रेस? सॉरी म्यूजिक खत्म। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ आयो रे माँ। अबे साले, बैगन। अब्बू आ रहे हैं। भाई क्या? एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। रोम रोम भाइयों। खराब हो एक्सक्यूज मी मैम, अबे साले, आप मेरी एक फोटो ले सकते हो क्या आईफोन में? सॉरी रुको जरा, साथ मेरे चल सके तो बढ़ा कदम। अबे साले, सॉरी तुम्हें जो मैंने देखा। हेलो लिसन, वो आपकी जिप खुल रही है, जिप भाई बंद कर ले, तेरी जिप बंद कर। बनाया आयो रे माँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। मैं तो डर की। लगा मेरा मजाक। आयो रे माँ। खत्म। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बैगन। अबे साले,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो। रोम रोम भाइयों, इधर से बाहर जाने का रास्ता किधर से? अच्छा, थैंक यू आंटी। अबे साले। तुम्हें जो मैंने देखा एक्सक्यूज मी, आपकी चेन खुली हुई है यार। भाई बंद कर ले यार। यहाँ से WTP जाने का रास्ता किधर से? अच्छा, थैंक यू दादी। अबे साले। सॉरी सॉरी सॉरी। अरे बड़े खतरनाक लोग हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। एक्सक्यूज मी, आपकी चेन खुली हुई है यार। मैं पागल हूँ। अबे साले। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। एक्सक्यूज मी मैम, यहाँ से क्या बोलते हो WTP किधर पड़ेगी? थैंक यू आंटी। अबे साले। रोम रोम भाइयों। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।